हेलो गाइस, ये है मेरी प्यारी लूना। है ना प्यारी। मार्केट से लाए हम इसके लिए खिलौना। खिलौने को देखकर लूना हो गई खुश और बिजी हो गई इसकी खातिरदारी में। जब सारी फॉर्मेलिटीज पूरी हो जाने के बाद लूना ने सबसे पहले फोड़ी इसकी आंखें और फिर तोड़ दिया इसका सर। A few moments later.